रुद्राक्ष शिव का वरदान है। ऐसा माना जाता है कि रुद्राक्ष की उत्पत्ति शिव के नेत्रों के जल बिंदु से हुई है। आध्यात्मिक रूप से रुद्राक्ष का विशेष महत्व माना जाता है। रुद्राक्ष धारण करने से सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति सहज ही होती है। एक ही आंख अथवा बिंदुधारी रुद्राक्ष शिव का स्वरूप होता है। यह एक मुखी रुद्राक्ष सर्व सुख, मुक्ति, मोक्ष और प्रगति प्रदाता है। इसी प्रकार द्विमुखी रुद्राक्ष भगवान गौरी शंकर का स्वरूप ही कहा जाता है तथा सब मनोकामना पूर्ण कर दांपत्य जीवन में